आईफ़ोन 11 है हमारे पास। इसका हम रिसीवर चेंज करेंगे। इनकमिंग कॉल में क्योंकि म्यूज़िक में आवाज़ इसकी बहुत कम आ रही थी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। वीडियो के अंत तक जुड़े रहें। इस वीडियो में आपको हम दिखाएँगे आईफ़ोन 11 का रिसीवर कितनी आसानी से बदलते हैं। तो वीडियो के अंत तक जुड़े रहें। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें